कच्छप गति रे चली ब्रिज निर्माण काम पानी घेर 5 पंचायत चाष जमी जीवन बाजी लगाई अवरोध हटाइले चाषी जदि अघटन घटे दायी रहिबो किए विभागर खामखेली नीति केमिति साधारण चाषी मरण जनता पलटे ए दृश्य होउछि तार एक ज्वलंत उदाहरण। केन्द्रापड़ा जिला गोरदपुर ब्लॉक कोरुआ साड़ीकंटा निकट में चलता ब्रिज कामर मंथरता एवं 5टी पंचायत चाषी निद हो जाई देछि। 3टा पंचायत लोक निर्भर करते ये पोलटा जो हम आम समस्ते खुश थे पोलटा ही गले समस्त सुविधा हम चाष ठू आरंभ कर स्कूल कॉलेज बैंक सबू ये सुविधा हम जो पोल गोटे वर्ष कि 2 वर्ष सरीवा कथा सी 4 वर्ष 3 वर्ष पूरी 4 वर्ष है एपर्यंत सरीला ना किंतु सी शुणिले ना भांकला डिपार्टमेंट कही भांगू भांग किसी ना कि भांकले से हम कि पोल हो पारा ना पोल छाड़ी पोल पुणी कले कले जे 4 वर्ष हो गला ए पर्यंत पोल सरला ना 4 वर्ष लोक ये पिला स्कूल को जी यपटे ये 4 खंड 5 खंड गाँव लोक यपटे केन्द्रापड़ा पाख रूटा यूटा जावाई मेन रोड पाख किंतु लोक जापार लोक बुलिक सब अन्न बाटर जाऊँ धान जमी सब बुड़ी गला मुह बंधे कर बोलिकी कला ना धान जमी बुड़ी गला 100 एकर जमी सब बुड़ीकी रही निमाड़ पर्यंत चाषी हताश पूरा हो सारे कौन करेंगे पिला माने स्कूल जापार चाष जमी गुड़ा सटर पकई देती प्राय चाष जमी सब धोई गला बहुत लोग असुविधा एमती कि 7-8 दिन 10 दिन है बुड़ीकी रही एमती असुविधार लोक मैंने सम्मुखीन होती ये सब सेपट एपट सब बंद हो जाए माने मेन रास्ताटा यहाँ केन्द्रापड़ा को सब बंद हो जाए सी भी कंट्राक्टर ये आसुना कि कहारी कथा शुणुना सेम सब पड़ी गोटे पटे लघुचाप प्रबल वर्षा अन्य पटे निर्माणाधीन ब्रिज तले पड़ रही प्लाई सटर और आड़ी बंध जल निष्कासन में साजिछि बड़ बाधक फल प्राय 10 किलोमीटर जाए हजार हजार हेक्टर चाष जमी एबे पानी घेर में अच्छी आखि आगरे सोनार फसल उजुड़ी जिबा भयरे शेषे निज जीवन को बाजी लगाई चाषी प्रबल स्रोत भितर पशि ब्रिज तलु सटर अवरोधकारी उपकरण हटाइबाकू बाध्य होइछन्ति अंचलवासी जदि एही समय कोनोसी बड़ अघटन घटी थांता तेबे किए नहीं थांता दायित्व ग्राम्य उन्नयन विभाग एभली बेपरुआ कार्य को नहीं एबे तीव्र असंतोष देखा देछि। केन्द्रापड़ारू प्रवेश महापात्रଙ୍କ रिपोर्ट पीटीवी।